इरशाद फरमाता है कि मैं यह अल्लाह ही हसबू। जो भी बंदा अपने रब पर भरोसा रखता है तोल करता है यकीन रखता है फहआ हसबू, तो उसका रब उसको काफी हो जाता है फिर अब तला ने और मकाम पर इर्शाद फरमाया कि वह मै तुम मखरजा कि जो शख्स अल्लाह से डरता है अल्लाह ताला उसके लिए रास्ता बना देता है फिर एक और मकाम पर रब तला ने इर्शाद फरमाया कि तक न तो महमत क्या बंदो अपने रब की रहमत से मायूस ना होना आज हम रब की बारगाह से मायूस बहुत हो गए हैं आज हर दूसरा बंदा परेशान है मायूस है दुखी है और हमें ज़रूरत है इस बात की और हमें ज़रूरत है इस चीज़ को समझने की कि मुसलमान जो है जिसका रब तला पर कामिल यकीन और भरोसा हो उसको मायूस नहीं होना चाहिए लेकिन आज मायूसी बहुत फैल गई है हर दूसरा बंदा परेशान है हर बंदा मोमिन जिसको देखें कोई किस चीज़ के दुखड़े रोता है कोई किस चीज़ के दुखड़े रोता है लेकिन रब तला की बारगाह में आकर रब तला के हुजूर हाजिर होकर अपने दुखड़े सुनाता नहीं है ये मुसलमान इनकी टूटी फूटी इबादतें ये टूटे हुए लहजे फिर रब की बारगाह में आना और मायूसी की हालत में आना और सीधे तरीके से ना नमाज़ पढ़ना ना सीधे तरीके से दुआ करना ये मुसलमान का शिवा नहीं है मुसलमान है मोमिन है उम्म मुहम्मदी में है तो उसको चाहिए कि यकीन ईमान भरोसा अपने रब पे हो और ऐसा हो कि जब रब ताला की बारगाह में आए तो इस तरह ना दुआ करके बारी ताला देना तो दे दे नहीं तो तेरी मर्जी है ना बल्कि जब रब की बारगाह में आए तो ये दुआ करे कि बारी ताला तू ही हमारा रब है और तुझसे लेकर जाएंगे हम फिर ये यकीन ये ये यकीन होना चाहिए कि बारी ताला तू ही हमारा रब है और तुझसे ही हम मांगते हैं और तू ही हमारी मदद फरमाएगा ये यकीन होना चाहिए आज हमें रब तला पर यकीन ही नहीं है अब हम दुनियादार झूठे हैं कमीने हैं इनकी बातों पर हम बड़ा यकीन कर लेते हैं लेकिन जो आका वाले अलैहि सलात सलाम ने फरमाया आपकी ज़ुबान से जो लफ्ज़ जारी हुए वो तो हकीक़त पर मबनी है जब आका करी अलैहि सलात व सलाम ने फरमा दिया कि जो बंदा जुम्मा की नमाज़ पर सबसे पहले मस्जिद में आता है तो रब तला उसको ऊंट सदका करने के बराबर सवाब सवाबता फरमाता है तो ये आक्रीम ले सलात ने फरमाया शक की तो गुंजाइश ही नहीं है क्योंकि रब तला ने जब वही नाजिल फरमाई तो जो पहली सूरत है जो अब तरतीब शुदा है पहली सूरत में यह बात है कि ला रही बाफी ये कुरान है ये किताब है ऐसी किताब है इसमें शक कोई नहीं है तो फिर आका करीम मेरे यही सलात व सलाम ने जो फरमा दिया वो तो हक है तो हमें इधर आने की जरूरत नहीं है हम इधर नहीं आते हालांकि आका करीम यही सलाद व सलाम ने फरमाया जो पहले नंबर पे आया ओट सदका करने के बराबर सवाब मिलेगा फिर ऐसे दर्जा कम होता जाता है कम होता जाता है जैसे ही खुतबा ख़त्म होता है वो फरिश्ते रजिस्टर बंद करके मस्जिद में आके बैठ जाते खुतबा सुनने के लिए अब ये मुसलमान जो आज परेशान है जिसको कुरान मजीद ये कह रहा है कि या रहे हैं किसलासाउला ईमान वालो जब नमाज के लिए आवाज लगाई जाए जब निदा लगाई जाए जुमा के रोज फसाउला जिकर रियन के आओ बल्कि दौड़ के आओ रब तला के जिक्र की तरफ वजर उलबैम खरीदो फरोख्त को छोड़ दो ख़त्म कर दो फिर जब रब तला की बारगाह से आवाज़ आ गई है, जब रब तला की बारगाह से हुक्म आ गया कि आए मेरे बंदे अब मेरे दर पर आ जा तो फिर सब कुछ ख़त्म करके इस दर पर आ जाना चाहिए फिर रब ने इर्शाद फरमाया कि जब तुम नमाज अदा कर लो फन तरूफ अलअर्द फिर ज़मीन में फैल जाओ वब मिन फद्ला अपने रब के फजल को तलाश करो अब क़ुरान मजीद की कोई भी आयत जो भी बंदा चुटलाएगा वो दायरा इस्लाम से ख़ारिज हो जाएगा तो कुरान मजीद में इतना बयान होने के बावजूद भी अगर मुसलमान परेशान हो अगर मुसलमान मायूसी का शिकार हो तो फिर इसमें यह है कि उसका ईमान कमज़ोर हो गया उसका तवक्ल नहीं रहा रब तला पर